ਮੈਂ ਲੈ ਰੱਖਦਾ ਹੀ ਕੰਪਨੀ ਮੈਂ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਜੂ 10,000 ਦੇ ਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਨੀ ਤਨਖਾਹ ਹੈ ਬੋਲੇ ਮੇਰੀ ਬੋਲਿਆ 12,000 ਮੈਂ ਸੋਚਾ ਮੈਂ ਲੈ ਸਿਕਿਉਰਟੀ ਗਾਰਡ 12,000 ਮਨੇ ਜੇ ਸੋਚਾ ਮੈਂ ਲੈ ਸਿਕਿਉਰਟੀ ਗਾਰਡ 12,000 ਬੀ ਟੈਕ ਵਾਲੇ 10,000 ਮੈਂ ਪੁੱਛੀ ਲਿਆ ਮੈਂ ਲੈ ਬੜਕਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਬੋਲੇ ਤੂੰ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਤਾਂ MBA ਕੀਤੇ ਆ ਮੈਂ ਨਾ ਜੀਆਂ ਦੀਆਂ ਡਿਪਲੋਮਾ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਚਲੋ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਚਲੋ ਹੁਣ ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਬਰਬਾਦ ਹੋਦੇ ਹੀ ਹਨ ਤਾਂ ਬੀ ਟੈਕ ਵੀ ਕਰ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਲੱਗਦੇ ਹੱਥ ਬੀ ਟੈਕ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਣੇ ਨੇ ਤੂੰ 1, 2, 3, 4 ਤੂੰ ਵੀ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਪੱਥੂਆਂ ਤਾਂ ਐਮ ਬੀ ਏ ਵਾਲਾ ਖੇਲ ਖੇਲ ਲੀਤਾ ਨਾ ਬੀ ਟੈਕ ਹੋਰ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੈ ਬੀ ਟੈਕ ਬੀ ਟੈਕ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖਣਾ ਬੀ ਟੈਕ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਨਾ ਡਾਕਟਰ ਡਾਕਟਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਮੇਰੇ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਇਤਨੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨਹੀਂ ਇੱਦਾਂ ਇੱਦਾਂ ਮੂੰਹ ਦਿਖਣਾ ਜਾਈ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਨਾ ਮੈਂ ਚਲੋ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਾ ਚਲੀ ਗਿਆ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਦੇਣਾ ਬਈ ਮੈਂ ਗਿਆ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੀਆਂ ਕੋਲ ਕੀ ਗਿਆ ਬੋਲੇ ਉੱਥੇ ਆਈ ਟੀ ਕੰਪਨੀ ਤੂੰ ਜਾ ਤਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਆਈ ਟੀ ਕੰਪਨੀਆਂ 'ਚ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਰਾਊਂਡ ਹੁੰਦੇ ਜੀਆਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾ ਰਾਊਂਡ ਹੋਇਆ ਤੇ ਕੰਪਨੀ ਛੋਟੀ 1 ਰਾਊਂਡ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੀ ਪੁੱਛਣਾ ਬੋਲਿਆ ਵਟ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਲੈ ਜੀ ਕਮਰੇ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਦੇਣਾ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਤਨਖਾਹ ਠੀਕ ਦਿੰਗੇ ਤਾਂ 3 ਟਾਈਮ ਖਾਏ ਲਿਆ ਕਰਗਾ ਕਹਿੰਦੇ 2 ਟਾਈਮ ਦੀ ਦਿੰਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ 15 ਮਿੰਟ ਸੋਚੀ ਸੋਚੀ ਨੇ ਪਤਾ ਕਿਆ ਲੱਗੀ ਬੋਲਣਾ ਬੋਲੇ ਵੀ ਵਿਲ ਗਿਵ ਯੂ ਬੈਸਟ ਪੈਕੇਜ ਆਫ 8,000 ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਇੱਥੋਂ 8,000 ਪੈਕੇਜ ਬੋਲਦੇ ਹੋਊਗੇ ਮੈਂ ਲੈ ਨਹੀਂ ਮੈਡਮ ਜੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਲਿਆ ਬੋਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਬਿਰੀ ਚਲੀ ਹੈ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਣਾ ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸੇਮ ਇਹ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਲੈ ਤੂੰ ਕਿਤਨਾ ਦੇਈਂਗੇ ਬੋਲੇ ਵੀ ਵਿਲ ਗਿਵ ਯੂ ਬੈਸਟ ਪੈਕੇਜ ਆਫ 10,000 ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 2-2 ਜਗ੍ਹਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਤਾਂ ਵੱਧੀ ਚਲੀ ਹੋਊਗੀ ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਕੰਪਨੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਗੁੱਸਾ ਆਈ ਹੈ ਮੈਂ ਲੈ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ 10,000 ਰੁਪਈਆ ਦੇ ਇੰਨੀਆਂ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਲਿਆ ਮੈਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਸਿਕਿਉਰਟੀ ਗਾਰਡ ਆਪਣੇ ਪਾਸੇ ਦਾ ਹੀ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੰਨੀਆਂ ਫੇਸ 'ਤੇ ਕਿ ਯਾਰ ਆਪਣੇ ਪਾਸੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਲਿਆ ਹੋਰ ਬੜਕਾ ਹੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਬੋਲਿਆ ਅੱਜ ਜੀ ਮੈਂ ਲੈ ਰੱਖਦਾ ਹੀ ਕੰਪਨੀ ਮੈਂ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਲੈ ਮੈਨੂੰ 10,000 ਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਨੀ ਤਨਖਾਹ ਹੈ ਬੋਲੇ ਮੇਰੀ ਬੋਲਿਆ 12,000 ਮੈਂ ਸੋਚਾਂ ਮੈਂ ਲੈ ਸਿਕਿਉਰਟੀ ਗਾਰਡ 12,000 ਮਨੇ ਜੇ ਸੋਚਾਂ ਮੈਂ ਲੈ ਸਿਕਿਉਰਟੀ ਗਾਰਡ 12,000 ਬੀ ਟੈਕ ਵਾਲੇ 10,000 ਮੈਂ ਪੁੱਛੀ ਲਿਆ ਮੈਂ ਲੈ ਬੜਕਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਬੋਲੇ ਤੂੰ ਬੀ ਟੈਕ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਐਮ ਬੀ ਏ ਕੀਤੀ ਆ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕੀ ਕੰਪਨੀ 'ਚ ਫਾਈਨਲੀ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਅਤੇ ਨਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਔਨ ਸਾਈਟ ਭੇਜੀ ਤਾਂ ਨੌਰਥ ਈਸਟ ਗਿਆ ਕੋਈ ਕੁਸਾ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾਗਾਲੈਂਡ ਤੋਂ ਬਾਈ ਮੇਘਾਲਿਆ ਸੇਮ ਜਗ੍ਹਾ ਹੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਸ਼ਿਲੋਂਗ ਗਿਆ ਮੈਂ ਅਤੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਹਾਏ ਉੱਥੇ ਭੇਜੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਚਲੀ ਗਿਆ ਹਾਂ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉੱਥੇ ਜਾਏ ਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਖਾਸੀ ਬੋਲਦੇ ਹਿੰਦੀ ਅਤੇ ਨਾ ਉਹਦੀ ਖਾਸੀ ਜਿਹੜੀ ਅਤੇ ਨਾ ਦੀ ਆਪਣੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਲੋਕਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਜਿਵੇਂ ਹਾਂ ਪਹਾੜੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਚਲੀ ਹੈ ਹਾਏ ਉਹ ਖਾਸੀ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਚਲੀ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਤਲਬ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਬੋਲਿਆ ਯਾਰ ਫਰੂਟ ਵਗੈਰਾ ਲਿਆਉਂਦੇ ਖਾਣੇ ਮਿਲੇ ਚਲਾ ਜਿਵੇਂ ਮਾਰਕੀਟਾਂ 'ਚ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਕੇਲੇ ਵਾਲੇ ਲੈ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਸੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ 10 ਕੁ ਮਿੰਟ ਹਾਂ ਦਿਖਦੇ ਰਹਿ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਯਾਰ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਵੀ ਕੇਲੇ ਹੀ ਵੇਚਣੇ ਨਾ ਮੈਂ ਲੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਇੰਨੀਆਂ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਇੰਨੀਆਂ ਜੱਜ ਮਤ ਕਰਾਂ ਤੂੰ ਪਰ ਲੈਣੇ ਤਾਂ ਥੇ ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਹਾਂ ਦਿੱਤੀ ਪਹੁੰਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾਏ ਤੇ ਤੂੰ ਲਗਾ ਕਰਨਾ ਬੋਲਿਆ ਪੰਜ ਕੁ ਮਿੰਟ ਦਿਖਦਾ ਰਿਹਾ ਸਹਿ ਵੀ
बोले भाई साहब केले मांग रहे हैं। बोले हाँ जी हाँ जी केले मांग। बोले आपको हिंदी आती है? बोले हाँ आती है। बोले ते भी गूंगा थोड़ी है, इधर डरा था कि थोड़ा इंग्लिश बोला दे। बोले नहीं नहीं बोले ऐसा नहीं है। बोले तू थोड़ा ये केड़े का बेचा दे इतना पढ़ी लिखी ने। बोले कुछ नहीं बड़का जी, भाई बी टेक कितनी हो ना, करे मेरा बेस्ट पैकेज भी 8,000 ही था। बी टेक का बहुत बुरा हाल है कसम से, थोड़ा तो सारे नौकरी वाले ही है ना ऑलमोस्ट, थोड़ा मैडम बी टेक वाले ना है। इस चीज ना प्राउड करने की गल नहीं थी। कुछ लगे तो मैं ना क्या है एमएनसी है, है? रोल क्या करने सॉफ्टवेयर इंजीनियर। एमसी वाले भी कर लेंगे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, पूछना था दिया मैं वो। अच्छा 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 तो थोड़ा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है बेसिकली, क्या सॉफ्टवेयर बनाया होना तक? रोबोट्स। अच्छा रोबोट्स, तो अब बोट्स गले हैं मैं जो किश्तियाँ सुझी हैं। अच्छा रोबोट्स देखा शॉर्ट फॉर्म आई है। नहीं नहीं सही है, इतों तो पता लगता तुम्हें एमसीए कितने है। बी टेक खाले होंगे ना मुझे खड़ो ही ना खड़ा बड़का रोबोट। ये ना करना है एक्सप्लेन, चलो ठीक है। कने क्या होया कि हाँ ना फिर उत्थी दे ना मिनू घरे दे बोले कि तू आई यार काम में आए। मैं ठीक है, मैं कंपनी वाले फोन किया, मैं वापस होना चाहता। मैं कंपनी पता नहीं कहो मेहरबान हो दिन ना मेरी फ्लाइट है टिकट कराई थी फ्री च, मुझे लगा कुछ की तनख्वाह देना कट्टी लैन, क्योंकि जितने की टिकट थी तितनी मेरी तनख्वाह थी। कने चलो जिंगे मैं एयरपोर्ट पहुंचया, दिखा थोड़ा फ्री की टिकट ले ना हथे थोड़े अंदर कॉन्फिडेंस हों। मैं जिंगे एयरपोर्ट पर पहुंचया, कहने मैं सोचा मैं लारा कोई शैल दी बिट्टी बैठी आ ना कन्ने, सफर है दूरा दा मजा आई आना। मैं ये मन ही सोचता चलिया, मैं कि जिंगे एयरपोर्ट पर पहुंचे एक बिट्टी आई कहने मेरा बैग टकराया देखा ने बड़े जोरे ने, बैग गया वो गुस्सा बड़ा चढ़िया। मैं अरे ये क्या तमीज है, पचा मुड़ी है तो नहीं है करता। आई एम सो सॉरी बेबी। सुकून का नाम सुने मेरे मन अंदर दे आवाज आई, मैं हूं तो तुम्हें चोट भी देंगी ना, मजा ले मैं कुछ बोली आंगा। मैं अपना बैग चुकया मैं खड़ोई गया, पर मुझे ना तो याद आई कि यार मैं तो कांगड़े दे है। मुझे बस स्टैंड का सीन याद आई है, मैं बस स्टैंड खड़ोते सोचा बैग ले हथे एक बिट्टी आई तां ते बैग टकराया ते ना सॉरी थोड़ी बोलना बोलना बिच को खड़ोते मरी गया बखे मर जाई ने इतने नहीं खिलानी है सॉरी सूरी का रिवाज बड़ा घट है। कहने जिंगे फ्लाइटा दे पासे जाना लगे तो मैं यही सोचा मैं लहरा मेरी सीट ना इसा करने आई है तो बढ़िया है। कहने मुझे लगे कि थोड़ा लेट जाने ने इज्जत बढ़ती होंगी फ्लाइटा च, इसे वेट करते होंगे कि विशाल शर्मा इज ऑन द वे प्लीज़ वेट फॉर सम टाइम। मैं इतना सोचा था यहाँ कहना पता नहीं एक बंदा है मुझे रगड़ी ने लई है। आ जाते हैं बोले मुंह उठा के फ्री की टिकट लेके, मुझे कंपनियों पर शक हो गई है। मैं नहीं ना मेरी टिकट अब फ्री लिखी है। जिंगे मैं फ्लाइट अच पहुंचे अगर मैं दिखे मेरी चार नंबर सीट कने ते हदी तीन नंबर। मैं जिंगे बैठा ती है बैठी अगर इतनी ना एक अंकल बैठे वर्क फ्रॉम होम करा दे अच्छा जिंगे मैं बैठा कने मैं सोचा हूँ मैं गल भी करा, पर हूँ मुझे अंग्रेजी आँदी नहीं सर लोकल ही थी मुझे लगा नहीं थे मतलब बोलने मुलने ते,
मैंने हाई माय नेम इज विशाल, बोले डिड आई आस्क यू, मुझे लगा मेरी अंग्रेजी खराब है, अंकल ले वेंगे गुस्से ने दिखना, बोले तुम्हें भी पसंद है, बोले मेरी विट्टी है। अंकल आंदी ही, चलो जी फ्लाइट जाना लगी, कने क्या हो टर्बुलेंस होंगी नॉर्मल जी, पता क्या लगी बोलना, बोले ये ना पायलट को चलाना नहीं आ रहा है, बोले मैंने तो यार दिमाग खराब हुई है, प्रोफेशनल पायलट है मैं ले, बोले नहीं इसको चलाना नहीं आ रहा है, मैंने नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता है मैं, बोले सारे पायलट एक जैसे नहीं होते हैं। मैं अंकल हो लगे पूछ रहा, मैं ब्रेकअप तो नहीं हुई है सर, ये कहो करा दिया ऐसी गल् मिंजो ने जिंग थोड़ी अगे गए, मैं नहीं यार पायलट सेम होंगे क्या प्रोफेशनल, कुछ ही पता पायलट कितने टाइप के होंगे पता, कुछ ही कुछ भी नहीं पता, कोई एक जने का पता ही होना। बी टेक करा दे थो कि कर लीजिए, वाह जी वाह। पायलट होंगे बेसिकली चार टाइप के, पहले पायलट होंगे जेडे इंटरनेशनली फ्लाई करते, जी कुछ धार्मिक जगह हो गई बैंकॉक थाईलैंड। मैं ये योग ना धर्मशाला भी किया, इं गलाया मैं कि बैंकॉक थाईलैंड, एक मुंडू बैठे दसवीं च होना हाली, अपने पापे पता क्या गला, बोले भाई ठीक गला दे, पापा जी मेरी मन्नत उतो ही पूरी होनी है। दूगे पायलट होंगे जेडे लोकल फ्लाई करते, जिंग बैंगलोर दिल्ली वगैरह, ठीक है। तीसरे पायलट जेडे होंगे ना सर थोड़े रिस्की होंगे, तो ना ऑर्डर मिलता जिंग बरात वगैरह चली है कोई तेज पर फूल सटीते या कोई रैली है, बोले तो फोर्थ ग्रेड वाले क्या करते हैं, मतलब ये फोर्थ तक को ग्रेड ही नहीं होया, सर तो फेल हो ही है, बोले तो वो भी तो कुछ करते ही होंगे, बोले आज जरूर, बोले क्या, बोले फोर्थ ग्रेड वाले पायलट आज भी बीड बिलिंग पैराग्लाइडिंग करा दे, कुनी कीती पैराग्लाइडिंग, एक दो तीन चार पांच और तुआ नहीं कीती अंकल जी, अंकल मनी ली है वर्क फ्रॉम होम है मैं। पैराग्लाइडिंग ने शहर ची है जिंया धर्मशाला वो दी कुल्लू मनाली तिथी तक ही, पर ग्रां च नहीं हाली भी पैराग्लाइडिंग पूजी, हाँ तो ग्रां च पैराग्लाइडिंग का कंसैप्ट आया, ठीक है तीन चार मुंडू कट्ठे हुए बोले अज थोड़े पैराग्लाइडिंग कराते, मैंने ठीक है कराई दिया, तो ना क्या किता दो त्रै छतरू बन्ने बड़े बड़े, कने इक्की दी बांह इं बनी थी उपर, कने जो बैठी तो रड़काई था, बेचारा जाता जाता गलाई है, बोले बड़का जी ग्लाइडर छोटा नहीं है, तेरा एक दो और सटी ते बैठी थे, हूँ ग्रां च खबर फैली गई, एक दो दिन बाद सारे लगे तो अपना यही सोचे भी मरी है उन्हें बेचारे इतने उपर ते पै, पर नहीं ग्रां वाले तोपना गया है तो बैठी ने माले वाली बीड़ियां बना दे, ग्रां का प्रधान सद्या कि थोड़ा ही दिखा ही ना, क्योंकि प्रधान ने सब तो पहले दसना पौंदा, प्रधान है ग्रां का एक मुंडू बैठे बिल्कुल प्रॉपर ही बैठे से आखी तीन की तीन बंद, प्रधान गया पूछना बोले बच्चा ठीक है, प्रधान जी हाली तुआर दे मत मिंजो आ ची है मैं, प्रधान भी रैन हो गई है, पर ये हाली तक जरा बता दी मतलब ग्रां च आई आनी है पैराग्लाइडिंग,
कोई गल नहीं, सुजानपुर भी बना दा कि सुजानपुर, सुजानपुर ते है कोई नेड़े ते कितना है नेड़े मैं कम से कम 27 किलोमीटर है और तुम्हें कनेक्टरी कितनी हो